अम्ब्रेला इन 3 फोल्ड, ये 3 फोल्ड अम्ब्रेला है और विद कवर आएगा। ये इसके लिए कवर, और जो कलर की अम्ब्रेला है उसका कवर आएगा और वही कलर का हैंडल आएगा इसका। यहाँ से बटन ओपन, एकदम हेवी है, इसके तार वगैरह एकदम अच्छे हैं, अंदर का पाइपिंग स्ट्रक्चर एकदम बढ़िया है। ये देखिए यहाँ से इसका पैटर्न, और बटन से ही दोबारा छतरी बंद होंगी। बटन ऑफ, वो जो अम्ब्रेला में सब इतने कलर ऑप्शन है, ये सब कलर ऑप्शन है, ग्रीन, पिंक, ब्लू,